जिला कांगड़ा में आज दोपहर बाद मौसम बदला और अधिकांश जगहों में जमकर बारिश हुई। लोग काफी दिनों से बारिश का इंतजार कर रहे थे। धर्मशाला और इसके आसपास वाले इलाकों में तेज हवाएं चली और ओले भी गिरे। पर्यटन नगरी मैक्लोडगंज में दिन में ही अंधेरा छा गया, जिसका पर्यटकों ने खूब आनंद लिया। कांगड़ा में भी गरज के साथ पानी की बौछारें गिरी। मौसम में आए इस बदलाव से होटल व्यवसायी व किसान काफी खुश है।